तो स्वागत है आज आपका इस चैनल पर जिसका नाम है द ग्रेट एक्सपेरिमेंट। आज हम लोग लाए हैं फिर एक नया प्रोजेक्ट। ठीक है, प्रोजेक्ट मतलब आपको असल में क्या करना है, टेक्निकल के प्रति रुचि दिलवाना है, क्योंकि आप छोटे मोटे सामान इलेक्ट्रॉनिक्स का लेकर आप कुछ भी बना सकते हैं। ठीक है, और इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोजेक्ट जो होता है मतलब गैजेट, एक तरह से मैजिक के जैसा होता है। ठीक है, तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं फिर एक नया सर्किट। ठीक है, जिसका नाम है पुलिस सायरन। पुलिस सायरन ने आप लोगों ने बहुत देखा होगा और आवाज उसका सुना होगा, तो सब आईसी बेस्ड है। ठीक है, लेकिन मैं आपको बनाने जा रहा हूँ मात्र 2 ट्रांजिस्टर के द्वारा। ठीक है, और जो बिल्कुल पुलिस सायरन के जैसा ही कार्य करता है। बहुत छोटा सर्किट है, कोई भी आसानी से बना सकता है। देखिए, मैं आपको सर्किट दिखाता हूँ कितना छोटा है। ठीक है, मैं सर्किट दिखा रहा हूँ आपको, देख लीजिए। मात्र 1 इंच बाई 1.5 इंच के पीसीबी पर बन गया। ठीक है, इस सर्किट का प्रयोग आप डोरबेल के रूप में भी कर सकते हैं। कहने का मतलब डीसी डोरबेल जो होता है घरों में लगा सकते हैं। ये सर्किट 3 वोल्ट से 9 वोल्ट तक चलेगा। तो चलिए सर्किट को बनाते हैं। सबसे पहले सर्किट देखते हैं। तो देखिए सर्किट, तो देखिए मैंने सर्किट के लिए बहुत सारे कंपोनेंट्स ले लिया है। जैसे ट्रांजिस्टर है, कंडेंसर है, सिरेमिक कंडेंसर जिसको पीएफ कहते हैं, उसके बाद रेजिस्टेंस। ठीक है, इतना ही सारा आवश्यकता है। और एक मैंने छोटा पीसीबी ले लिया है जो लगभग 1.5 इंची बाई 1 इंची का है। तो इसी पर हम लोग सोल्डिंग करके बनाना शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने सर्किट बना लिया है। इसमें मैंने पुश स्विच भी लगा दिए हैं। ठीक है, और ये स्पीकर का माइनस तार और आरपीएस का माइनस कॉमन है। इसमें प्लस आरपीएस का जोड़ दिया है और स्पीकर का प्लस। मैंने स्पीकर 4 इंची का स्पीकर लिया है। अब इसको चेक करते हैं। सबसे पहले 9 वोल्ट सप्लाई दे रहे हैं मैंने। 9 वोल्ट पूरी सप्लाई मैंने दे दिया है, आप देख सकते हैं। और मैं इस पुश बटन को दबाऊंगा। कुछ देर दबा कर रखना है, उसके बाद छोड़ देना है। देखा आपने कैसा सर्किट है, आप भी बनाइए। ठीक है, और इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रति मेरा टारगेट यही रहा है कि रुचि रखिए। जाते जाते यही कहूँगा, चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। धन्यवाद।